बारिश का कहर जारी है। इसके चलते गुरुवार के लिए मौसम विभाग ने राज्य में कई जिलों में रेड अलर्ट जारी कर दिया है। यहाँ की स्थिति काफी खराब हो गई है। समाचार एजेंसी ANI के मुताबिक वैगाई बांध का जलस्तर 70 फीट तक पहुंच गया है, जिसे देखते हुए चेतावनी जारी कर दी गई है। वैगाई बांध का पूर्ण जलाशय क्षमता 71 फीट है। बता दें कि राज्य में भारी बारिश के कारण स्थिति खराब हो गई है। यहाँ अभी तक 16 लोगों की जान जा चुकी है। खराब मौसम से समुद्र के बिगड़ते मिजाज तटवर्ती इलाकों की हालत खराब कर दी है। वहीं राजधानी चेन्नई सहित तटीय इलाके निचले हिस्से में सड़कों पर पानी भर गया है और ऐसे में यहाँ नावें चल रही हैं। बारिश की वजह से रेल और हवाई यातायात बुरी तरह से प्रभावित हो गई है। प्राकृतिक आपदा के चलते दर्जनों लोग घायल हुए हैं और बड़ी संख्या में पशुधन की भी हानि हुई है। वहीं मुख्यमंत्री स्टालिन ने मंत्री और उच्च अधिकारियों से हालात पर चर्चा की है। बाढ़ और बारिश के कारण फसलों का भी काफी नुकसान हुआ है। वहीं सीएम ने अधिकारियों को बाढ़ और वर्षा की स्थिति से किसानों की फसल बेचने का निर्देश दिया है। उन्होंने किसानों को हुए नुकसान का जायजा लेने के लिए 6 मंत्रियों की टीम भी गठित की है।